हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग कोल्ड कॉफ़ी बनाने के लिए जा रहे हैं। इसके लिए मैंने 250 ml ठंडा दूध, 2 टीस्पून कॉफ़ी पाउडर, 1 टीस्पून कोको पाउडर, ब्लेंड किया हुआ शुगर और थोड़ा सा चॉकलेट सॉस होममेड चॉकलेट सॉस है, ये मेरे चैनल में है। और 2 डेकोरेट के लिए 2 ग्लास। अब हमको गर्म पानी में कॉफ़ी को मिला लेना है। अब हम लोग सारे सामग्री को, मैंने कॉफ़ी को मिला लिया है। अब हम सारे सामग्री को मिक्सिंग जार में डाल देंगे। आइसिंग शुगर, खाली शुगर लेने से क्या होता है, वो मेल्ट होने में थोड़ा मुश्किल होता है। आइसिंग शुगर जो होता है वो आसानी से मेल्ट हो जाता है। मैं 3 टीस्पून डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अब थोड़ा सा आइसक्रीम, इसको थोड़ा अच्छे से ब्लेंड करना है, जैसे कि ऊपर झाग आ जाए। अब हम लोग चॉकलेट सॉस से ग्लास को डेकोरेट कर लेंगे। अब इसी तरह से दूसरे ग्लास को भी हम लोग को डेकोरेट कर लेना है। ये हमारा कोल्ड कॉफ़ी ब्लेंड हो गया है। अब हम लोग इसको ग्लास में सर्व करेंगे। और ऊपर से थोड़ा सा कोको पाउडर स्प्रिंकल कर लेंगे। ये आपका कोल्ड कॉफ़ी बनके तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई करना। जब पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना। मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू।